हेलो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D। तो आज मैं आपको कार्स बाइक्स के कोड बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बैग का कोड बता रहा हूँ। बैग का कोड है 2। कभी आपके फौजी आ सकता है तो कभी आपके येलो। और इस KTM के भी कोड है, ये न्यू KTM है, न्यू KTM के भी कोड दिए हुए 1129। ये है न्यू KTM के कोड। ओह नो, ये क्या हो गया? कुछ गलत दब गया। से एक बार ट्राई कर दो कोड। ओह नो गाइस, कुछ प्रॉब्लम हो गई। 2 मिनट आप पॉज करिए। कर 2 मिनट आया। तो गाइस, मैं फिर से आ चुका हूँ इधर कुछ सॉल्यूशन लेकर। और मैं आपको सबसे पहले इसी के कोड बताऊँ। सॉरी गाइस, मैं 29 लिख रहा था। असली कोड तो है 1190 कॉल। ये देखिए, सेम KTM यहाँ पे 2 हो गई। अब मैं आपको बताऊंगा थार के 9090 कॉल। ये है आपकी थार आ गई। अब मैं बताऊंगा आपको स्प्लेंडर बाइक के 9000। ये आ गई हमारी स्प्लेंडर बाइक। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा बुलेट के 9999। ये आ गया आपकी बुलेट। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा, और मैं थोड़ा बाहर जाकर बताना पड़ेगा, नहीं तो मैं अंदर ही फंस जाऊंगा। गाइस, अब मैं आपको बताऊंगा हेलीकॉप्टर के 80। कॉल लग गया। ये नहीं है हेलीकॉप्टर के 8000 नहीं 40 नहीं 308000। ये आ गया हमारा हेलीकॉप्टर। अब मैं आपको कोड बताऊंगा विजेंडर के
2 2 2 2। ये आ गई आपकी वेगेंडर। अब मैं आपको बताऊंगा पल्सर बाइक के। वन 2 1 1। सॉरी गाइस, ये टच स्क्रीन में कॉल नहीं लग रहा है। ये लग गया। ये आ गई अपनी पल्सर। अब मैं आपको बताऊंगा एक्टिवा के। 0 0 0 0। ओ नो, ये तो कॉल लग गया। फिर से लेकर आऊं। 0 0। अरे यार, ये बार बार कॉल लग रहा है गाइस। 0 0 0 0। अब करेंगे हम कॉल। ये है एक्टिवा के। अब बैग के आपको बता दिए हैं, एटीएम लिंक के भी आपको बता दिए हैं। अब मैं आपको बताऊंगा ड्यूक बाइक के। 4 2 1 5 कॉल। ये आपकी ड्यूक आ गई। अब मैं आपको लास्ट और फाइनल बाइक के बताऊंगा। वो है कि पुरानी केटीएम, ओल्ड केटीएम। इसका नाम है, नंबर है 1 2 1 और 0 कॉल। ये आपकी आ गई पुरानी केटीएम। तो गाइस, आज के लिए बस इतना ही। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पर। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबाना भी ना भूलें। बाय।